नमस्कार, हिम्स जीना सीखो से मैं डॉक्टर जय नारायण। आज हम बात करेंगे ग्रेविटेशनल रेजिस्टेंस एंड डाइट सिस्टम की। इसमें ग्रेविटेशन को हम एज अ मेडिसिन यूज करते हैं, तो उसी में से एक प्रोसेस हेड अप टिल्ट। बेसिकली हेड अप टिल्ट में क्या होता है, हम एक पेशेंट को उसका सिर ऊपर की तरफ और पैर नीचे की तरफ करते हुए लेटाते हैं। इसमें पेशेंट का सिर पैरों के कंपैरिजन में 5 से 15 डिग्री की ऊंचाई पे होता है, जिससे कि ब्रेन को सिग्नल जाता है कि पेरिफेरल रेजिस्टेंस है, जिसकी वजह से ब्रेन हार्ट को सिग्नल देता है कि कार्डियक आउटपुट बढ़ाना है, जिसके फलस्वरूप जो हमारे वाइटल ऑर्गन्स हैं उनको ब्लड सर्कुलेशन ज्यादा मिलती है। ऐसे रोगी जिनको खराटे आने की समस्या है या GERD GERD या गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज जिसको हम बोलते हैं, उस डिजीज में बहुत ज्यादा फायदा मिलता है। डार्क सर्कल्स जिनको हैं, अगर वो डेली 5 से 15 दिन हेड अप टिल्ट थेरेपी का प्रयोग करें तो उनको बहुत आश्चर्यजनक लाभ देखने को मिलते हैं। खराटे भी ऐसे रोगियों के बिल्कुल बंद हो जाते हैं। तो आइए हम एक बार देखते हैं किस तरह से ये थेरेपी होती है और कैसे इसको कराया जाता है। एक नॉर्मल बेड से भी कर सकते हैं, क्योंकि हम इस समय हॉस्पिटल में हैं, तो हमारे पास ऑलरेडी स्पेशली डिजाइंड बेड्स होते हैं हिम्स जीना सीखो के सभी हॉस्पिटल्स में, जहाँ पे हम हेड अप टिल्ट और हेड डाउन टिल्ट कराते हैं। घर पे भी हम कर सकते हैं। नॉर्मल बेड में हमें क्या करना है, सिरहाने की तरफ लगभग 2 ईंट लगाने पे लगभग 15 डिग्री का डेविएशन आ जाता है, यानी पैरों से सिर की ऊंचाई 15 डिग्री बढ़ जाती है। तो जैसा हमारे पास ऑलरेडी डिजाइंड बेड है, तो हम पेशेंट को पहले काम करके लेट जाइए सर, लेटा देंगे और इसी पोजीशन में अब देखेंगे आप, इनका सर जो है वो पैरों के कंपैरिजन में लगभग 15 डिग्री के एंगल पे ऊंचाई की तरफ है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि हमारा जो ब्रेन है वो सिग्नल देता है हार्ट को कि देयर इज पेरिफेरल रेजिस्टेंस, जिसकी वजह से जो हार्ट है वो कार्डियक आउटपुट बढ़ा के सप्लाई को वाइटल ऑर्गन्स जैसे कि स्पाइनल कॉर्ड, ब्रेन, इन सब ऑर्गन्स की तरफ बढ़ा देता है, जिसके फलस्वरूप हमें नींद अच्छी आती है। GERD की अगर हमें समस्या होती है तो हमें रिफ्लक्स की दिक्कत नहीं आती, यानी कि कई रोगियों में होता है जिनको GERD है तो उनको खाना खाने के बाद ऐसे लगता है जैसे एसिड रिफ्लक्स आएगा या तेजाब बाहर निकलेगा, तो वो वाली समस्या नहीं होती है। खराटे अगर कोई रोगी लेता है तो उसको खराटे की समस्या से भी राहत मिलती है। इसमें हमें ध्यान क्या रखना है, किस किस रोगी में हम हेड अप टिल्ट नहीं करवा सकते हैं। तो ऐसे रोगी जिनका BP 150/90 से ज्यादा होता है, ऐसे रोगियों को हमें हेड अप टिल्ट नहीं कराना है। साथ ही ऐसे रोगी जो रिकरेंट इस्कीमिक हार्ट डिजीज यानी कि दिल से जुड़ी किसी परेशानी के मरीज हैं, उनका भी हमें हेड अप टिल्ट नहीं करवाना है। ऐसे रोगी जिनको वस्कुलर कोई डिजीज अभी रिसेंटली डायग्नोज हुई है, यानी कि उनको हार्ट की सप्लाई से रिलेटेड कोई दिक्कत है, ऐसे रोगियों में भी हमें हेड अप टिल्ट नहीं कराना है। साथ ही ऐसे रोगी जिनको ब्रेन स्ट्रोक हुआ है रिसेंटली या जिनकी कोई हिस्ट्री है ब्रेन स्ट्रोक की, उन रोगियों में भी हमें हेड अप टिल्ट थेरेपी का यूज नहीं करना है। हमने जाना हेड अप टिल्ट थेरेपी के बारे में, हम बात करेंगे ग्रेड सिस्टम की हेड डाउन टिल्ट थेरेपी के बारे में। बेसिकली हेड डाउन टिल्ट थेरेपी में क्या होता है, हम पेशेंट को एक ऐसी पोजीशन में लेटाते हैं जिसमें रोगी का सिर उसके पैरों की अपेक्षा 10 से 15 डिग्री डाउनवर्ड्स होता है, इसीलिए इसको बोला भी गया है हेड डाउन टिल्ट थेरेपी। बेसिकली जिन पेशेंट्स में हाइपोवोलेमिया यानी ब्लड प्रेशर सामान्य से कम होता है, ऐसे रोगियों में हेड डाउन टिल्ट कराने से बहुत जल्द कार्डियक सर्कुलेशन बढ़ने से BP नॉर्मल की तरफ आता है। हमें ध्यान ये रखना है कि रोगी को हम पहले कंफर्टेबल करें और इस थेरेपी को करते समय रोगी को पूरी तरह से एजुकेट करें कि क्या बेनिफिट्स ऐसे लेटने से होंगे। इसके साथ ही हर एक थेरेपी के कुछ इंडिकेशंस और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस होते हैं। इंडिकेशंस में जैसा कि हमने जाना कि जिस पेशेंट को हाइपोवोलेमिया है, BP कम हो रखा है, ऐसे पेशेंट्स में हेड डाउन टिल्ट थेरेपी करानी है। लेकिन हमें ध्यान रखना है कि ऐसे पेशेंट्स जिनको ऑलरेडी हाइपरटेंशन है, जिनका BP 150/90 यानी 150/90 से ऊपर है, ऐसे रोगियों को हमने ये थेरेपी नहीं करानी है। साथ ही ऐसे पेशेंट्स जिनके हार्ट के आसपास पेरिकार्डियल इफ्यूजन यानी पानी भरा हुआ है, ऐसे रोगियों को हमने हेड डाउन टिल्ट नहीं करानी है। इसके अलावा रिसेंट स्ट्रोक हुआ है, अभी कोई नई सर्जरी हुई है या कोई ट्रॉमा का केस है, तो ऐसे केसेस में भी हमें उसको हेड डाउन टिल्ट ना करा के नियर बाय इमरजेंसी फैसिलिटी लेके जाना होता है। तो अभी मैं थोड़ा आप लोगों को बता देता हूँ कि किस तरह से हेड डाउन टिल्ट कराते हैं।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास एक ऑलरेडी फ्रेम्ड बेड है। घर पे अगर हमें ये करनी पड़ेगी तो एक सामान्य बेड की पैरों वाली साइड होती है, उसकी तरफ हम दो ईंट अगर लगा देंगे तो लगभग 15 डिग्री एंगल का फर्क आ जाता है। तो अभी जैसे सर सिर को इस तरफ करके लेट जाएंगे आप। मैकेनिज्म की अगर मैं बात करूं तो जब हम पेशेंट को हेड डाउन टिल्ट में लेटाते हैं तो ब्रेन को सिग्नल जाता है कि हमारी पेरिफेरीज यानी जो डिस्टल ऑर्गन्स हैं, हृदय से जो दूर के अंग हैं, उसमें रक्त का जो प्रवाह है, ब्लड की सर्कुलेशन जो है वो कम हो रही है। तो ब्रेन हार्ट को सिग्नल देता है फास्टर पंपिंग के लिए, जिससे कार्डियक आउटपुट बढ़ता है। और जैसे ही कार्डियक आउटपुट बढ़ता है तो इसके फलस्वरूप जो बीपी है, ब्लड प्रेशर है, वो भी नॉर्मल लेवल्स पे आ जाता है। तो इस तरह से ये थेरेपी काम करती है। इसमें ना तो हमें किसी दवाई की देने की ज़रूरत है और ना ही कोई इंजेक्शन देने की ज़रूरत है। पेशेंट को सिर्फ ग्रेविटी के माध्यम से हम ठीक कर पाते हैं।